नमस्कार दोस्तों, आपको लिफ्ट ऑयल के बारे में बताना चाहता हूँ। लिफ्ट ऑयल 1000 घंटे पे चेंज होना चाहिए। और लिफ्ट का ऑयल जो ब्रेक में डलता है या ये वाला ऑयल डलता है, देखिए आप, ब्रेक का ऑयल हमेशा लिफ्ट ऑयल ब्रेक वाले में ऑयल ये डालना है। और जो ऑयल दूसरा आता है वो लिफ्ट के लिए सिर्फ आता है, लिफ्ट और हाइड्रोलिक के लिए आता है। वो ये हाइड्रोलिक, ब्रेक और अपने थाली प्लेन सभी काम के लिए है ये ऑयल। ये ऑयल अब 1000 घंटे पे चेंज होना चाहिए। अगर पानी वगैरह मिल जाए, ब्रेक आवाज़ करे तो ऑयल चेंज करना ज़रूरी है। अगर ब्रेक आवाज़ नहीं करे तो ऑयल 1000 घंटे पे चेंज कीजिए आप। अगर पानी मिलता है तो उस ऑयल को 1000 घंटे पे चेंज करना ज़रूरी है। ठीक है। इसको ब्रेक ऑयल बोलते हैं, वाईबी ऑयल बोलते हैं इसको, ब्रेक का। ये टेपे कंपनी का है ये ऑयल। हाँ दानिश डालो। ये ऑयल इस तरीके का रहता है ये। हाँ, यहाँ पे डलता ना। ये गियर बॉक्स, हाइड्रोलिक, ब्रेक सभी एक पूरा ठेल रहती है। तो हाँ, वो गियर की न, हाँ, पूरा एक ही जगह डलता है। ब्रेक की न, हाँ, हाइड्रोलिक की। लीटर की हाँ डालना। ये ऑयल नया डाल चुके हैं हम। बेटा गेज नाप कर डालना भाई।
कहाँ पे रहना चाहिए आयल? ना तक रहना चाहिए। इस पे 2 निशान है गेज के ऊपर, ऊपर वाले निशान पे आयल रहना चाहिए। इस वक्त कहाँ तक हो गया आयल? निशान से थोड़ा सा ऊपर है। मतलब 1 लीटर करीब वो डलेगा है ना? डाल दो।